हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आशा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। हमारे नए वीडियो में आपका स्वागत है। आइए आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताते हैं कि सर्दी जुखाम और खांसी से अगर आप भी परेशान हैं तो कुछ घरेलू नुस्खों को अपनाकर उसे कैसे ठीक किया जाए। दोस्तों, खांसी जुखाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण भी हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते। हमारी ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुखाम जैसी छोटी मोटी समस्या दूर हो जाती है। तो आइए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं कि खांसी जुखाम और सर्दी को ठीक करने के कुछ घरेलू नुस्खे के बारे में जो कि रामबाण से कम नहीं है। नंबर 1, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। दोस्तों, आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंद नींबू के रस की डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुखाम से काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 2, गर्म पानी। दोस्तों, जितना हो सके आप गर्म पानी पिए। आपके गले में जमा हुआ कफ खुलेगा और आपकी तबीयत में सुधार महसूस लगेगा। नंबर 3, हल्दी वाला दूध। दोस्तों, बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज़ हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुखाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेज़ी से आराम मिलता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं जो कि इन्फेक्शन से लड़ता है। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण सर्दी, खांसी और जुखाम के लक्षणों में आराम पहुंचाते हैं। नंबर 4, गर्म पानी और नमक से गरारे। दोस्तों, गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुखाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। नंबर 5, अदरक वाली चाय। दोस्तों, अपनी डाइट में अदरक, तुलसी और काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुखाम में काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 6, आंवला। दोस्तों, आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को काफ़ी बढ़ाता है। नंबर 7, अदरक और तुलसी। दोस्तों, अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिला सकते हैं जिससे कि सर्दी जुखाम से काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 8, अदरक और नमक। दोस्तों, अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपके गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। नंबर 9, लहसुन। दोस्तों, लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए बेहद ही फ़ायदेमंद होता है। नंबर 10, काली मिर्च। दोस्तों, अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खा लें जिससे कि आपको खांसी जुखाम से आराम मिलेगा।
दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अब एक और नए वीडियो में। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।